एक छोटे से गांव में मीठी आवाज वाला एक छोटा पक्षी रहता था। वह हर सुबह पेड़ की टहनी पर बैठकर गाना गाता था। गांव के लोग उसकी मधुर धुन सुनकर खुश हो जाते थे। एक दिन गांव में सूखा पड़ गया। पेड़ सूखने लगे और पक्षी के पास खाना कम हो गया। भूखा होकर भी उसने अपना गाना नहीं छोड़ा। उसकी मीठी आवाज सुनकर बादल आ गए और बारिश होने लगी। खेत हरे हो गए। लोग खुश हुए और पक्षी को दाना पानी मिला। सबने सीखा कि कठिन समय में भी उम्मीद और खुशी बनाए रखना जरूरी है।